गाइस वेलकम टू द फोर्थ एपिसोड ऑफ टाइटेनियम गेमिंग। और आज एक नई कार आ चुकी है हमारे पास और एक नया रेसिंग ट्रैक। देखते हैं ये रेसिंग ट्रैक कैसा है। That's So without wasting time, let's begin our video. Are these hyper cars? बड़ा हरामी हो बेटा। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Stop it. Get some help. नहीं। गजब बेइज्जती है। Wait! ये कैसे हो सकता है? No, God, please, no! कैसी लगी? आगे स्वाद। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। ये कैसे यार? वे वहां चल रहे और मैं Oh shit! कुछ भी I don't believe this. असंभव। Wait a minute. एक सेकंड में यहाँ टेलीपोर्ट कैसे हो गया? बड़ा अजीब ट्रैक है। नो फिजिक्स, नो ग्रेविटेशनल फोर्स। I am the one, the way your son don't बड़ा हरामी हो बेटा। एक सेकंड, नीचे ट्रैक ही नहीं है। मुझे क्यों नहीं पता यार? नीचे दोबारा ट्रैक नहीं है। गाड़ी को स्पीड पकड़ने में टाइम नहीं लगेगा तो और क्या लगेगा यार? मर्सिडीज है मुझसे आगे। ये तो रेनॉल्ट थी, मर्सिडीज आगे है। आई कैन डू इट गाइस। मुझे आपकी शक्ति चाहिए। रेस इट। do it. Just do it. Okay. Stop. जीतने के लिए, रेस जीतने के लिए। And his name is John C. गाइस ये था फोर्थ एपिसोड ऑफ टाइटेनियम गेमिंग। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। नई कार अपीयर हो चुकी है, मिनी कॉपर। काफ़ी अच्छी कार है। 205 km/h की स्पीड है, टॉप स्पीड बिना अपग्रेड करे। मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।